Good morning, everyone. Myself, Dr. Shantanu Prakash Agrawal, Scientific Secretary of GP Association, Gorakhpur. Today, we all have gathered here in morning CME part. The topic for today is an inward journey towards our existence. ये बहुत ही vast topic है और काफी लोगों की समझ से परे है. इसलिए इस पे हम लोगों ने डॉक्टर एस सी त्रिपाठी सर को आज इनवाइट किया है, जो कि अपने एक्सपीरियंस और नॉलेज के साथ हम लोगों से अपनी बातें शेयर करेंगे. ये काफ़ी एक्टिव मेंबर हैं ट्रिप एडवाइज़र के भी, और यूट्यूब पे भी इनके काफ़ी सारे चैनल्स हैं. तो होपफुली इट विल बी अ गुड सेशन एंड वी ऑल विल एंजॉय इट. थैंक यू. You see, we are busy in this outer world pursuing for the money, prestige, power and position. And in that process, we become very jealous, hatred. You start leg pulling. This is all in outer world. As a matter of fact, most of us are suffering from effluenziomania. Effluenziomania is a sort of disease, not a disease, but means to become affluent, rich, rich and richer. Rich, rich and richest. तो ये disease most of तो है, लोगों को है, और वो पैर जो है accelerator पड़ा हुआ है तेजी से to earn more money, spend more money. Sir Bertrand Russell had said, Bertrand Russell was a great philosopher and he was a Nobel laureate also. He had said that a man waste most of his life in earning money than enjoying the life. Life is more important than the money. You must have seen at this time of corona that most of our dear and nears have just gone. One of my relative, he was earning money to build something that, and then he will marry, and he did that, but he could not. He just went. That was a very sorry figure. He was just 40 years ago. So life is very short. Money ki ek limit hai. After that, it will give no charm. बिल गेट्स जब सबसे बड़े richest man of the world हुए, उनसे पूछा गया कि आपको क्या बड़ा प्लेजर फील हो रहा है. कहा, नो, आई एम नॉट फीलिंग प्लेजर. तो लोगों ने पूछा, वाई? बिकॉज मुझे अब लग रहा है, तब तो एक फुट एक्सीलेटर पे था तो मैं चला गया चढ़ता हुआ, अब लग रहा है कि ये मैंने पाने के लिए मुझे क्या मिल गया. मतलब मैं वही खा रहा हूँ, वही चीज़ पी रहा हूँ. कितने लोगों की खुशियाँ छीनी हमने हैं, कितने लोगों का हमने आगे नीचे गिराया है, तब जाके मैं यहाँ पहुँचा हूँ. कितने लोगों के आँख पे आंसू आई है, तब मैं यहाँ ये पहुँचा हूँ. और उससे मुझे मिला क्या? कोई मुझे बड़ी चीज़ तो थोड़ी ना मिल गई. भाई, रिचेस्ट मैन है और क्या है. तो उनको ये हुआ, फिर उन्होंने काफ़ी दान देना हुआ शुरू किया ये चीज़ें. वी हार्डली फाइंड टाइम टू लुक इनसाइड आवर सेल्फ एंड व्हाट इज आवर पोजिशन इन द यूनिवर्स. We try to look and explain everything from biased mindset. Everybody has a biased mindset because it is projected by so many he, she and so many peoples. It is projected by our family, our customs, our Ved, Quran, जो भी कुछ है, सब कुछ है. आपका अपना कुछ नहीं है, क्योंकि आप फ्री नहीं थिंक करते हो. आप पैदा हुए तो मदर ने कुछ सिखा दिया, देखो ऐसे करना बेटा. उसके बाद फैमिली ने कुछ सिखा दिया, देखो ऐसा करना है. फिर प्रीस्ट जी बीच में आ गए, देखो ये तुम्हारे फैमिली का कस्टम है. लेकिन हमने कभी फ्री होके सोचने की कोशिश ही नहीं की कि आखिर सत्यता क्या है. वी नेवर ट्राइड टू सी इट कैंडिडली, निष्पक्षता से कि है क्या. किसी भी चीज़ को आप आज रह रहे हो, कल के परिप्रेक्ष्य में आप नहीं देख सकते हो. आज आप आज में जी रहे हो, आज के परिप्रेक्ष्य में देखना, कल क्या हुआ था, परसों क्या हुआ था, कल क्या होगा, इससे आपका कोई लेना देना नहीं है, ना कोई मतलब है. सो आवर माइंड इज बायस्ड. डिड वी इवर ट्राई टू लुक फ्रॉम आवर ओन आई, फ्री फ्रॉम द अदर्स? आर दीज फैक्ट्स आर रियली ट्रू एंड कंपेटेबल विद द करेंट साइंटिफिक नॉलेज एंड द रीजनिंग एंड रैशनैलिटी? विथ रीजनिंग एंड रैशनैलिटी वी ट्राई टू असेट और नॉट.
Today, I and you will try to look at the things candidly, means nishpakshata se, bina kisi partiality ke, to be free from our biased mindset. Dear friends, my purpose of this talk is not to hurt anybody's sentiment, religious sentiment or any type of sentiment, but to put before you the facts which I have compiled. This is not my own. This I have seen and I compiled it, and to me look that it may be correct. If someone feels like hurt, then you may delete it, and I beg my pardon for that. So I begin my talk. My talk is inward journey toward our existence and spirituality in this universe. Actually, universe के बारे में हम लोग बहुत कम सोचते हैं. जिस पूरे ब्रह्मांड में रहते हैं, अब सोचते नहीं हैं. इसके बारे में केवल साइंटिस्ट ही सोच रहे हैं. अभी मैं आपको बताऊंगा कि एक एस्ट्रॉयड है. 1.5 करोड़ साल पहले जो है, इस पृथ्वी पर डायनासोर्स ही थे, और उस समय एक एंड्रॉयड आया जिसने पूरे पृथ्वी पर आग का गोला बरसा दिया और सब मर गए, पूरी ख़त्म हो गई. और ये अभी भी घूम रहा है, एस्ट्रॉयड बेल्ट में घूम रहा है, और अभी रिसेंटली 24 को आने वाला है. सारे साइंटिस्ट नासा के भी, इसरो के भी परेशान हैं, अमेरिका ने भी. और ये इसकी जो इम्पैक्ट होती है वो 100-200 हाइड्रोजन बम, नॉट टू टॉक ऑफ एटम बम, ये पूरी पृथ्वी को, सारे सभ्यता को नष्ट कर सकती है. ऐसे एस्ट्रॉयड अभी भी हैं जो चक्कर काट रहे हैं. हम लोग कुछ नहीं जानते हैं यूनिवर्स के बारे में, तो हम लोग बैठे हुए हैं चुपचाप, लेकिन साइंटिस्ट नासा के सब परेशान हैं, क्या करें. और नासा ने बना भी लिया है अपना रॉकेट जो है, बम का जो लॉन्च करे उनका डायरेक्शन चेंज कर दे जिससे पृथ्वी पर न टकराए. अभी एक डार्ट करके है, एक बनाया है इसका, नासा का है, तो वो आने वाला है. इसका कुछ नाम है, ये अभी लिखा हुआ था हमने, ये डबल एस्ट्रॉयड है. ये इसको करने के लिए अभी शायद आज या कल में छोड़ने वाला है नासा, कि वो जाके उसका डायरेक्शन चेंज कर दे. नहीं, अगर इधर आ गया पृथ्वी की तरफ तो पृथ्वी का बहुत उस पार्ट में, मतलब जैसे एटम बम डालते हैं हाइड्रोजन, उस तरह से नाश हो जाएगा. हम लोग को शायद ही पता है, आप लोगों को ऐसा कुछ नहीं पता है ना. तो ये हो रहा, हम लोग अपने में मस्त हैं, अपने में छोटी सी दुनिया में हम क्या हैं, इस इतने बड़े यूनिवर्स में हमारी क्या पोजिशन है, उसी को लेकर मैं ये टॉपिक है. वट इज़ इनर जर्नी? इनर जर्नी इज एक्चुअली टू सीक योर सेल्फ. जैसे अभी ये यूनिवर्स है, अभी मैंने बताया, आप नहीं जानते हैं आपका ब्रेन क्या है. आप हैं एजुकेटेड हैं, बट नहीं जानते हैं ब्रेन में क्या क्या एक्टिविटी होती रहती है, नहीं जानते हैं. माई सोर्स ऑफ इन्फॉर्मेशन आर दिस, बट नन. बुद्धा, कबीर, जद्दू कृष्णमूर्ति, राहुल संस्कृत्यायन, बर्टन रसेल, जी पॉल सार्त्र, ग्रेट फिलासफर, ये सब मैंने पढ़ा है. जीनोम बुक ऑफ लाइफ इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. ब्रेन एक ये इंटरनेशनल बुक है मेरे पास, है पूरे वर्ल्ड के कई राइटर्स ने लिखी है. डॉक्टर APJ कलाम, ये हमारे, मतलब मैं इनको आई सल्यूट हिम, मतलब सच ए ग्रेट मैन. जो मिसाइल टेक्नोलॉजी चल रही है, जो कुछ भी चल रही है, ये कलाम जी की वजह से ही चल रही है. द ईर्निंग ऑफ नॉलेज शुड नेवर बी एंडिंग. ट्राई टू नो समथिंग अबाउट एवरीथिंग एंड एवरीथिंग अबाउट समथिंग. बी स्पेशलिस्ट बट यू शुड नो, यू शुड टर्न ऑल द पेजेज ऑफ बुक्स ऑफ लाइफ. अदरवाइज यू आर, देयर इज अ क्वेश्चन ऑफ इंटीग्रेशन, इंटीग्रेटेड पर्सन. आर यू इंटीग्रेटेड? आपने पूरी बुक नहीं पढ़ी, आपने एक चैप्टर जो है पूरा यहाँ से वहाँ तक पढ़ डाला है, लेकिन बाकी सारे चैप्टर्स में आप निल हैं. ये है लाइफ, इसमें आई एम अट्रैक्टेड टू इंटेलिजेंस नॉट एजुकेशन. यू कुड ग्रेजुएट फ्रॉम द बेस्ट मोस्ट इलाइट कॉलेज, बट इफ यू आर क्लूलेस अबाउट द वर्ल्ड एंड सोसाइटी, यू डोंट नो एनीथिंग. नाउ आप अगर बायस माइंड से हैं तो नहीं सोचेंगे. जैसे इस्लाम में, जस्ट बुरा मत मानिए, तस्लीमा नसरी ने कहा था कि मैं मदर से जब बचपन में पूछती थी कि ये सूरज कहाँ डूबता है, क्या होता है, तो बोलती थी कि ऐसा है कि पीछे तालाब है, कीचड़ में, दलदल में घुस जाता है और फिर बाद में निकल आता है. लेकिन जब मैं बड़ी हुई तब मैंने देखा, पढ़ा कि नहीं नहीं ये तो गलत है. माँ से पूछती थी तो कह रहे मान लो यार, मान लो, बस जो है उसके क्वेश्चन मत करो, डोंट क्वेश्चन. और जब तक आप क्वेश्चन नहीं करेंगे तब तक आप कुछ नहीं जान पाएंगे. तो यू मस्ट बी फ्री थिंकर. लेकिन फ्री थिंकर्स को कोई लाइक नहीं करता है. फ्री थिंकर्स आर दो, ये इनका लेव टोलस्टो के बारे में सुना आपने? महात्मा लेव टोलस्टो बहुत बड़े ग्रेट फिलासफर थे, बहुत बड़े महान आत्मा थे, बहुत सारी किताबें लिखी हैं. ये हैं लेव टोलस्टो, इन्होंने लिखा है
Free thinkers are those who are willing to use their minds without prejudice and without fearing to understand things that clash with their own customs, privileges, or beliefs. This state of mind is not common, but it is essential for the right thinking. मतलब वैसे आप सोच रहे हो, बट जो राइट थिंकिंग है, जब तक आप बायस माइंड से कुछ भी नहीं सोच सकते हो. फ्री थिंकर्स की पोजीशन क्या होती है? वी लिव इन अ सोसाइटी वेयर द फ्री थिंकिंग ओपन माइंडेड पीपल्स आर कॉल्ड क्रेजी, पागल हैं. आई मे बी वन ऑफ देम. एंड द इग्नोरेंट क्लोज माइंडेड पीपल्स आर सपोज टू बी नॉर्मल. नाउ व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू लर्न. वी लर्न and if the things are old and obsolete, new things has come. जैसे हम मोबाइल का नया मॉडल आ गया तो हम नया मॉडल लेते हैं. हम एक्सरे में पहले डेवलपिंग करते थे, अब डिजिटल हैं, अब हम उसको भूल जाएंगे, अब हम डिजिटल में आगे बढ़ेंगे, नई चीज़ें लर्न करें. तो यू लर्न, अनलर्न, देन रीलर्न. दिस इज द प्रोसेस ऑफ प्रोग्रेशन. यू हैव टू फॉरगेट द बैक थिंग. आप पुराने में नहीं रह सकते हैं. द इलिटरेट ऑफ द 21st century विल नॉट बी दोज हु कैनॉट रीड राइट, बट दोज हु कैनॉट लर्न, अनलर्न एंड रीलर्न. दिस इज अ साइन ऑफ प्रोग्रेसिव मैन. दिस इज वाज टोल्ड बाई एल्विन टॉफलर. नाउ आई वॉन्ट टू पुट फॉरवर्ड यू सम ऑफ द फैक्ट्स. ओरिजिन ऑफ द अर्थ एंड क्रोनोलॉजी ऑफ द रिलीजन. 13.5 billion years ago, यूनिवर्स वॉज क्रिएटेड. 4.5 billion years ago, अर्थ वॉज क्रिएटेड. उसके बाद इतने साल तक जो है सारे डस्ट और पार्टिकल्स सभी घूम रहे थे, वो धीरे धीरे एक से यूनाइटेड यूनाइटेड फिर हमारा प्लैनेट अर्थ बना. देन 3 to 3.8 years लूका आप जानते हैं, न्यू हर्टलूम. ये सारी जो सृष्टि सब कुछ बनी है, सब स्टार्ट हुई है सिंगल सेल से, लूसा, लिविंग यूनाइटेड कॉमन एंसेस्टर. इसी से जितने जीवित वर्ल्ड बने हैं, जितने भी बने हैं, ये लूका वॉज द फर्स्ट सेल. लिविंग यूनाइटेड कॉमन एंसेस्टर. एंसेस्टर हमारे एंसेस्टर हैं, हमारे एंसेस्टर यही थे, लूका थे. लूका से ही जब पहला सेल बना, पृथ्वी जब में लाइफ आई, जो पहला सेल बना जिससे सेकेंड मल्टीप्लाइड हुई, तो दिस वॉज कॉल्ड लूका या लूसा. अब हम आपको दिखाना चाहते हैं कि हमारी पोजिशन क्या है. देखिए हम जो है, ये हमारा नहीं है, वर्ल्ड का मैप है. देखिए ये मुस्लिम 23% हैं, अभी बढ़ गए हैं, 24 कुछ हो गए, 25 करीब हैं. क्रिश्चियन 32 हैं, ये घट गए हैं, 31 कुछ हो गए हैं. अनएफिलिएटेड दोज हु आर नॉट नॉन रिलीजियस. चाइना है, माओ ने कहा था कि रिलीजन इज ओपियम. और भी कई कंट्री हैं जहाँ पे लोग हैं, दे आर नॉट रिलीजियस बट दे आर ऑल हेल एंड हिंद्री. दे आर हिंदूज 15%, ये 15.1 थोड़ा सा बढ़े हैं. बुद्धिस्ट 7%. तो ये हमको, वी शुड ट्राई टू सी एवरीथिंग इन ए ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट, नॉट लोकल कॉन्टेक्स्ट. तो हमारा जो सोचना है, हमारा मानना जो है, ये केवल ये 15% का है. रेस्ट 85% पीपल ये हमसे एग्रीड नहीं हैं. हिंदू से इतने लोग एग्रीड नहीं हैं. 23% मुस्लिम, इनसे 75% लोग एग्रीड नहीं हैं. अल्लाह ये मानते हैं, हम राम मानते हैं. यहाँ क्रिश्चियनिटी है 32%, ये घट गई है 31% है. यीशु को नहीं मानते, आप नहीं मानते, मुस्लिम नहीं मानते हैं. तो उनके जो भी कंसेप्ट हैं वो हमारे केवल इतने ही परसेंट तक सीमित हैं, पूरे दुनिया में नहीं है. जैसे आप कह देते हैं अक्सर ये पूरे दुनिया में व्याप्त है, ऐसा नहीं है. मतलब आई एम टॉकिंग ऑफ द फैक्ट. आप मानते रहिए, हम इससे कोई मतलब, आई डोंट वॉन्ट टू हर्ट योर सेंटीमेंट कि हमारे राम दुनिया में व्याप्त हैं, हमारे अल्लाह दुनिया में व्याप्त हैं, यीशु दुनिया में व्याप्त हैं. आप मानते रहिए, मेरा मैं कुछ भी नहीं इसमें कहना चाहता हूँ. इट इज़ योर फीलिंग, योर, बट द फैक्ट, दिस इज नॉट माइन. नहीं, ये दिखा, ये याद देखिए, आपकी पोजिशन है ये वर्ल्ड में, ये आप हिंदुइज्म है, ये पूरा वर्ल्ड है. क्योंकि नाउ होल वर्ल्ड इज ए ग्लोबल विलेज एंड एवरीथिंग वी शुड थिंक इन द ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट, नॉट इन ए लोकल कॉन्टेक्स्ट. ये आपका हिंदुइज्म यहाँ पे है, ये इस्लाम है, और ये क्रिश्चियनिटी है, ये बुद्धिज्म. तो आप सोच लीजिए, आप दुनिया में इतने हैं, ये कंसेप्ट जो आपका है ये यहाँ नहीं माना जाता. साउथ अफ्रीका में जानते ही नहीं, पूछे बहुत लोग जानते नहीं हैं, यहाँ अफ्रीका में भी जानते नहीं, यहाँ भी नहीं जानते ये. तो क्या हम कह सकते हैं कि हमारी जो चीज़ें हैं पूरी दुनिया में व्याप्त हैं? मतलब मैं बिलीफ और आस्था नहीं तोड़ना चाहता हूँ, बट जो फैक्ट आपके सामने है, ये मेरा फैक्ट नहीं है,
ये बुद्धा ये स्पिरिचुअलिटी के सुप्रीम थे, जिसको कहते हैं अटमोस्ट पर्सन ऑफ सुप्रीम, क्योंकि ये राजा थे, यहीं के पले बड़े थे, लुम्बनी से पैदा हुए, कुशीनगर में हुए, और 8-10 कंट्री में इनके धर्म बढ़े। यहाँ पे सनातन धर्म और कम्युनिस्ट लोगों ने काफ़ी विरोध किया, जिसकी वजह से ये यहाँ फैल नहीं सका। ये राजा थे, शादीशुदा थे, वाइफ भी किए, बच्चे भी किए, सब किए, लेकिन ये थिंकर थे, ग्रेट थिंकर। तो उन्होंने ये सोचा कि देखा कि ये बुढ़ापा क्यों है, ये मृत्यु क्यों है, तो ये इनको बड़ा तंग करने लगा। तो ये जो है कहे कि देखें ऋषि मुनि महात्मा जो इंडिया में हैं, जो सारे जगह में हैं, इसके बारे में क्या कहते हैं और मुझे सेटिस्फाई कर पाते हैं कि नहीं। तो ये घर को छोड़ के रात को निकल पड़े। तो इनको दोनों एक्सपीरियंस था, ये राजा भी थे और ये भी थे, मतलब साधु का, पूरे दुनिया में निकल पड़े और जितने साधु संतों सबसे जो उन्होंने पूछा ये क्या है, ये क्या है, लेकिन कोई सेटिस्फाई नहीं कर सका, नोबडी कुड सेटिस्फाई, सबके आंसर इन्हें गलत लगे। तो इन्होंने खुद जो है वो गया में, बोधगया में पीपल ट्री के नीचे ये ध्यान किया खुद, और उनका इसका प्रतीत समुत्पाद, मतलब कोई चीज़ होता है तो उससे ये होता है। तो ये करके इन्होंने 12 चक्र जो है, जिसको धम्म चक्र कहते हैं, 12 चक्र के मंथन के बाद उनको संबोध ही वो बुद्धत्व प्राप्त हुआ। और ये बुद्ध इसलिए आस्था के बजाय लास्ट में जो उनका ये था द्वादश निदान के भाव, कि हमारी अज्ञानता है जिसकी वजह से सारी चीज़ें होती हैं, बुद्ध आस्था के बजाय, बुद्धि और विश्वास के बजाय विवेक को श्रेष्ठ मानते थे। उन्होंने आत्मा परमात्मा के अस्तित्व को, पुनर्जन्म को नहीं स्वीकार किया। नाउ फर्स्ट थिंग व्हाट वी आर, हम हाथ हैं नहीं, पैर है नहीं, हार्ट निकाल दिया जाए कोई दिक्कत नहीं है, ट्रांसप्लांट हो चुका है। हिंदुइज्म में कहती है कि आत्मा जो है हृदय के बीच में यहाँ रहती है, लेकिन हार्ट निकाल दिया जाए, कितनी हार्ट सर्जरी होती है, डॉक्टर प्रकाश करते रहते हैं कि आपको कहीं आत्मा दिखाई पड़ती है, ऐसी क्या मतलब जो फैक्ट है। तो एक्चुअली हम हैं ब्रेन, जो कुछ भी हम सोचते हैं, आप सोच रहे हो बैठे हो, ये ब्रेन है। ब्रेन क्या है? ब्रेन जो है इट इज़ ए मैसिव नेटवर्क ऑफ इंटरकनेक्टेड न्यूरॉन, 100,000 मिलियन न्यूरॉन इसमें ब्रेन में हैं, और इसमें न्यूरोट्रांसमीटर जो है वो सिक्रीट होते रहते हैं इसके एंड्स पे, और उसी से हमारी प्रोसेस जो भी हैं हम, ये साइनेटिक प्रोसेस है, इस पर न्यूरोट्रांसमीटर सिक्रीट होते रहते हैं हमारी, हम हंस रहे हैं, हम डरे हुए हैं, सब कुछ न्यूरोट्रांसमीटर से होता है। क्यों संतुलन, जैसे हमारे वैसे तो 200 न्यूरोट्रांसमीटर है, बट 6 ज़्यादा है इंपॉर्टेंट, दे आर एडलिन, नॉडलिन विच इज़ फॉर फिजिकल एंड मेंटल अराउजल, फ्लाइट एंड फ्लाइट रिस्पॉन्स, सेकेंड एस्टेलकोलिन जो है ये मेमोरी के लिए है, फिर देर आर 3 फील गुड न्यूरोट्रांसमीटर, दे आर सीरोटोनिन फॉर स्लीप, एपेटाइट, ब्लड प्रेशर एंड फील गुड, देन एंडोर्फिन फॉर पेन एंड स्ट्रेस, देन डोपामिन इज फॉर प्लेजर मोटिवेशन, इट इज़ अ रिवार्ड केमिकल्स, एडिक्शन जितने होते हैं सब इसी से होते हैं, लव अफेक्शन भी इसी से होता है, और उसके बाद गाबा, ग्लूटामिक विटामिक एसिड, ये इट इज़ ए सॉर्ट ऑफ कॉम्पोज, ये आपको शांति देता है। अगर ये नहीं होगा, कम होगा, तो आप बेचैन हो जाएंगे, परेशान हो जाएंगे, आप पैनिकी हो जाएंगे, तो इसका जो है बैलेंस होना जरूरी है। देन 6 इज ग्लूटामेट, ग्लूटामेट जो है ये बाइंडिंग है आपकी मेमोरी और सारी चीज़ें, ब्रेन में सब जगह होता है, सब सारे चीज़ को व्यवस्थित करने, बाइंड करने के लिए ये ग्लूटामेट। ये 6 है, वैसे तो 200 हैं बहुत सारे, बट दीज 6 आर वेरी इंपॉर्टेंट जो हमारे डे, तो हम जो कुछ भी करते हैं, आप सोच रहे हो, बैठे हो, देख रहे हो, सब कुछ सब इसी से हो रहा है। ब्रेन इज द ग्रेटेस्ट फैक्ट्री इन द वर्ल्ड, 1 लाख रिएक्शन पर मिनट होते हैं इसमें, तभी आप चैतन्य हो, सब कुछ है, 1 लाख रिएक्शन, ये न्यूरो ट्रांसमीटर सब मिला के होते रहते हैं, तभी आप चेतन होते हो। नाउ हु आर यू, व्हाट इज योर पर्सनालिटी, योर पर्सनालिटी इज 50%± 20% इज जेनेटिक, जो आप अपना सकल रंग रूप सब कुछ पाए हो, ये सारी चीज़ें जेनेटिक हैं, ये जीन्स ने आपको बनाया है। आपका नेचर, आप ऑप्टिमिस्टिक हो, पेसिमिस्टिक हो, आपका सेक्सुअल ओरिएंटेशन भी पहले 1974 तक माना जाता था कि नहीं ये डिजीज है, लेस्बियनिज्म या, लेकिन अब डिजीज नहीं है, जैसे XXY है क्रोमोसोम जिसके अंदर हो गया, तो वो XXY है, तो है तो मेल बॉडी, बट ही विल एक्ट एज ए फीमेल, वो बेचारा क्या करें, XX है तो फीमेलिटी उसके अंदर ज़्यादा आएगी ही, तो ये सारी चीज़ें आपके अंदर भी हैं। दूसरा है नर्चर,
आप जो है नर्चर सोसाइटी एंड कल्चर, जब पैदा होते हो तो मदर ने कुछ कहा बेटा ये धर्म है, ये फलाना है, या सिखाया कुछ खाने पीने की स्टाइल, ये सारी चीज़ें सोसाइटी एंड कल्चर ने कुछ फीडअप किया, ये सारी चीज़ें मिलके आपका माइंडसेट आर एम आर रोल मॉडल ऑफ रियलिटी, सबका आपका सबका रोल मॉडल ऑफ रियलिटी जो सबका अलग अलग है, इट इज़ वेरी यूनिक एंड इसी से जो आप यू एक्सपेक्ट एंटिसिपेट जो कुछ भी आप हमसे एंटिसिपेट कर रहे हो या एक्सप्लेन कर रहे हो सब कुछ आपकी जो माइंडसेट बना हुआ है विच इज़ ए बायस्ड माइंडसेट, ये आपके आरएमआर के हिसाब से बायस्ड माइंडसेट है और आरएमआर जो आपका माइंडसेट बन जाता है बड़ा डिफिकल्ट है इसको चेंज करना, जैसे जैसे आप बूढ़े होते जाते हो अनलर्न, अनलर्निंग इज वेरी डिफिकल्ट, लर्निंग इज ईजियर बट अनलर्निंग उसको भूलना जो आप दिमाग में डाल चुके हो, जैसे तालिबान वर्ड डाल दिए बचपन से कि भाई ये मर्डर करो ये करो, तो मैं आगे बताऊंगा कि जो है धर्म में कई चीज़ें हैं जो कि निकाली जा रही हैं। तो ब्रेन जो है ब्रेन आपका ब्रेन एंड पर्सनैलिटी ब्रेन एंड माइंड, व्हाट इज ब्रेन, ब्रेन सब सबका पास ब्रेन है लेकिन माइंड सबके अलग है क्योंकि उस पर ये आरएमआर जो आपके पर जो प्रक्षेपित है पर्सनलाइजेशन इज डन बाई सॉफ्टवेयर कॉल्ड, आप इसको एक कंप्यूटर समझ सकते हो, कंप्यूटर है ये हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर जो है वो आपका जो आरएमआर है जो आपने माँ से बचपन से नेचर नर्चर सोसाइटी ये मिला के आपकी एक पर्सनालिटी बना दी है, आपका आरएमआर बना दिया और उसी से आप थिंक करते हो सारी चीज़ करते हो। इंटेलिजेंसिस जो है बाई गार्डनर जो है एक नहीं होती हैं, जनरली आप सोचते हो बड़ा इंटेलिजेंट, इंटेलिजेंसिस आर लिंग्विस्टिक लॉजिकल मैथमेटिकल जो इंजीनियर्स होते हैं, लिंग्विस्टिक जो साहित्यिक होते हैं, इमोशनल कलाकार वगैरह होते हैं, प्रोसीजर मतलब फिजियोकनेस्टिक जो प्लेयर्स वगैरह होते हैं, स्पेशियल मतलब नेविगेटर मतलब स्पेस के बारे में जानना, म्यूजिकल, तो ये क्यों होता है कि ये आपके ब्रेन पे ब्रेन जो है मैंने बताया कि ये न्यूरॉन का जाल है। तो क्या होता है कि लोग कहते हैं गॉड गिफ्टेड, गॉड गिफ्टेड का मतलब ये होता है कि ये जहाँ म्यूजिकल एरिया है आपके ब्रेन का है ये सब अलग अलग एरिया में है वहाँ पर न्यूरॉन्स आपके काफ़ी रिच हैं, मतलब वो बड़ी ईजिली जो है कोई भी चीज़ आप लर्न करते हो तो क्या होता है न्यूरॉन्स आपको ये इस तरह से फैले हुए हैं जैसे मैंने दिखाया, अब ये चारों तरफ लूज हैं, जब आप कोई चीज़ रिपीट करते हो और किसी एरिया में रिच हैं यहाँ 10,000 हैं यहाँ 5,000 तो जिस एरिया में ज़्यादा रिच हैं वो वही आपका बर्थ गिफ्ट है, या म्यूजिकली हो लॉजिकली हो मैथमेटिकल हो, वैसे तो और भी होती है इंट्रापर्सनल, ये है पर्सनालिटी टाइप पेसिमिस्टिक रियलिस्टिक ऑप्टिमिस्टिक और एक होती है ABC पर्सनालिटी, ए एग्रेसिव टाइप पर्सनालिटी जो कि हार्ट डिजीज सफ़र करते हैं, बी बड़े मस्त होते हैं उन्हें कोई बहुत परवाह नहीं होती है, सी जो होते हैं बड़े दबू टाइप के होते हैं वो कुछ रिएक्ट नहीं करते हैं वो कैंसर प्रोन पर्सनालिटी कहे जाते हैं, बट बी पर्सनालिटी सबसे अच्छी मानी जाती है, ए हर चीज़ परफेक्टली जैसे हम लोग ज़्यादातर ए हैं तो परफेक्टली करना चाहते हैं सब ठीक से हो जाए टाइम से हो जाए ये हो जाए, बी मस्त हैं नीरो रोम जला था नीरो मस्ती अरे होता रहेगा जाता रहेगा, उनको हार्ट अटैक वो नहीं होता है बहुत मस्त रहते हैं और सबसे लॉन्जिटी उन्हीं में होती है। एक रिपोर्ट के अनुसार जर्मन का एक गडेरिया था वो 140 साल है कुछ था 45 साल, तो उसका इंटरव्यू लिया गया कि आप जो है क्या खाते हो क्या पीते हो, कहे यही सबके भेड़ के साथ रहता हूँ सोचता हूँ मैं भी एक है मैं कुछ सोचता उचता नहीं हूँ मस्त रहता हूँ चाहे कुछ दुनिया जलती रहे, तो वो 140 साल का हो गया जो नॉर्मल खा के पी के, हम इतना केयर करते हैं सब कुछ करते हैं। अब आपका ब्रेन है ये वर्ल्ड की बेस्ट किताब है उससे लिया हुआ है, आप जो भी सोचते हो आपका कंसेप्ट बनता है वो टॉप डाउन एंड बॉटम प्रोसेस से है, आपका यहाँ से आप मुझे देख रहे हो मेरे बारे में सोच रहे हो ये आपके ब्रेन में जाएगा और ब्रेन में जो आरएमआर बना हुआ है वो बताएगा कि ये हैं हम खराब हैं या बुरे हैं, वो उस पर प्रोजेक्ट हो जाएगा जो आपका यहाँ से कंसेप्ट जाएगा परसेप्शन जाएगा उस पर वो प्रोजेक्ट हो जाएगा और कंसेप्ट बन के आपके सामने आ जाएगा, तब आप कहोगे अच्छा ये है, तो ये सबके अंदर यही प्रोसेस है, दिस इज साइकिक प्रोसेस टॉप डाउन बॉटम, इसी से आप जो कुछ भी सोचते हो सब उसी से होता है। कॉन्शसनेस तीन तरह की होती है, जनरली हम कहते हैं कि वो अलग है कॉन्शस सब कॉन्शस अल्फा बीटा ये नहीं ये तो अलग है, बट यूजली क्या होती है कि वन यू आर सेल्फ कॉन्शस, यू आर कॉन्शस अबाउट योर सेल्फ, देन यू आर कॉन्शस अबाउट एनवायरमेंटल नॉट अबाउट योर, जैसे कार चला रहे हो कभी कभी लगता है ना कि हम कुछ नहीं है इन्वायरमेंट ही सब कुछ है ऐसा कार चलाने वालों को फील होता है, तो ये आप ध्यानमग्न हो जिसमें। तीसरा रिफ्लेक्टिव कॉन्शस, हाँ ये ध्यानमग्न वाला, अगर आप ध्यानमग्न हो तो रिफ्लेक्टिव मतलब विचार में मग्न हो तो आपको कुछ नहीं दिखाई पड़ता कि हम शरीर हैं हम कौन है कुछ नहीं है, आप भूल जाते हो जिसको समाधिस्थ अवस्था है, तो ये तीन प्रकार की मेन कॉन्शसनेस होती हैं। ये मैं आपको समझा रहा हूँ कि व्हाट यू आर, ये इस क्वेश्चन का आंसर है।
देन आप जो है डेवलपमेंट स्टेज में, आप जब ये लिजार्ड ब्रेन है, ये पॉल मैकलियन, पॉल डी मैकलियन ये कहा था कि आपके पास है भी ये, आपके पास लिजार्ड ब्रेन स्टेम और ये सेरिबेलम है, ये ऑटो पायलट है, ये सारे ऑटोमेटिकली सारे एक्शन करता रहता है। लिम्बिक सिस्टम इमोशनल, ये मैमल ब्रेन है और ये ह्यूमन ब्रेन हमारा न्यूरोकॉर्टेक्स है, ये एक के ऊपर एक लदा हुआ है। हमारी जो कुछ सीख रही है, जो कुछ हमारा संस्कार है, सब कुछ है, ये आपके इसमें रहता है, ये फ्रंटल कॉर्टेक्स में जो सूखा है। बाकी चीज़ें आप, इसीलिए हम अभी भी गिरगिट कर काम करते हैं, क्योंकि लिजार्ड ब्रेन है, ये है वास्तविकता है, हमारे पास तीनों ब्रेन हैं। देखिए हमारे यहाँ, हमारे आपकी जो स्पिरिचुअलिटी है, धर्म है, ये यहाँ पर है। गॉड स्पॉट रिवील साइंटिस्ट फाइंड द एरिया ब्रेन रिस्पॉन्सिबल फॉर स्पिरिचुअलिटी, ये डेली मेल रिपोर्टर इंग्लैंड का है। ये गॉड स्पॉट आपके यहाँ पे पाया गया टेम्पोरल में, मतलब ये कि यहाँ पे आपकी जो स्पिरिचुअलिटी सब यहीं से होती है, अगर इसको डिस्टर्ब कर दिया जाए तो आप स्पिरिचुअल नहीं रहोगे, आप रिलीजियस नहीं रहोगे। ये साइंटिस्ट ने खोज निकाला है कि ये स्पिरिचुअलिटी सेंटर है आपका, सारा धर्म सारा रिलीजन यहीं पर है, टेम्पोरल लोब के एक पार्ट में है। ये कैसे पता चला? ये फंक्शनल MRI, MRI की एक विधा है फंक्शनल MRI। आप जानते हो कि ब्रेन 2% बॉडी वेट है, ये 20% आपका ऑक्सीजन कंज्यूम करता है, उसी पे बेस्ड है ऑक्सीजनेशन पे। जब भी आप कोई चीज़ सोच रहे हो, मेरे बारे में बुरा सोच रहा हो या खराब सोच रहा हो या स्पिरिचुअल हो, तो पर्टिकुलर ब्रेन पे ऑक्सीजनेशन ज़्यादा होने लगता है, क्योंकि न्यूरॉन फायर ज़्यादा होने लगते हैं, तो वहाँ पे जगह पे इग्नाइट हो जाता है। तो ये फंक्शनल MRI ये है विधा जिसको है, इससे पता चला, ये देखिए टेम्पोरल लोब, कि ये स्पिरिचुअल ब्रेन का जो है MRI किया गया, फंक्शनल MRI, और इसमें ये पता चला कि ये जब भी आप स्पिरिचुअल होते हो तब ये, या धार्मिक जो चीज़ बातें करते हो, धार्मिक बात कर रहे हो आप, तो आपका ये इग्नाइट हो जाता है। तो इससे ये प्रूफ हुआ कि ये टेम्पोरल लोब जो है, दिस इज योर रिलीजियस सेंटर। नाउ सी सम ऑफ द फैक्ट्स, क्रिएशन एंड एवोल्यूशन, रिलीजन सेट की एवरीथिंग वॉज क्रिएटेड, साइंस सेज दैट नो इट हैज इवॉल्व इन ड्यू कोर्स ऑफ टाइम। सो ये है, हिंदुइज कहते हैं क्रिएटेड बाय ब्रह्मा, ये हमारी हिंदुइज 10,000 साल से ऊपर की थ्योरी नहीं है। क्रिश्चियनिज्म 2,500, इस्लाम 1500 से 2000, साइंटिस्ट एंड प्रोग्रेसिव मैन कहते हैं यूनिवर्स वॉज ग्रेजुअली इन बिलियंस ऑफ ईयर बाई बिग बैंग फिनोमेना, ये मानते हैं। हमारे वेद भी जो है 9,000 साल पहले के हैं, रामायण 7,000-5,000, मतलब ये कि 10,000 साल पहले न तो हिंदुइज्म थी, न क्रिश्चियनिटी थी, न इस्लाम था, मैन वॉज देयर, मैन 2,00,000 साल से पहले से है। बट ये रिलीजन, ये कंसेप्ट, ये 10,000 साल के बाद का है, इसके पहले कोई कंसेप्ट नहीं था, या 10,000 साल पहले न क्रिश्चियन का कोई कंसेप्ट था, कोई क्रिश्चियन ने माता है, कोई इस्लामिक मुस्लिम ने माता है, नहीं आता है, तो था ही नहीं। ये फ्री विल बता चुके हैं आपको हम। प्रोग्रेसिव इंटीग्रेटेड मैन कौन है, उसे जानना चाहिए कि हाउ इज यूनिवर्स क्रिएटेड, हाउ लिविंग वन ह्यूमन डेवलप टू दिस स्टेज, ट्राइज टू एक्सप्लोर द बेसिक फैक्ट्स इंटीग्रेसीज ऑफ द ह्यूमन बॉडी, मतलब उसको हर चीज़ जानना चाहिए, एंड ही शुड बी रीजनेबल। हमारे इतने सारे देवी देवता कैसे बने हैं? देखिए मल्टीपल गॉड्स एंड गॉड्स एग्जिस्टेंस, चमत्कार को नमस्कार, किसी ने चमत्कार कर दिया, एनीथिंग अनयूजुअल अनएक्सप्लेनेबल इज एन एक्ट ऑफ गॉड, ये हमारी मानसिकता है, ज़्यादातर लोग जो पुरानी मानसिकता है, प्रोग्रेसिव मैन के नहीं है ये। गॉडेसेस, गॉड एंड गॉडेसेस फॉर्म इन दिस वे, इतने सारे गॉड इसीलिए बने हैं, देखो ये हो रहा है, ये चमत्कार हो रहा है, ये गॉड है, ईश्वरी शक्ति है, ये है। तो इसी तरह से है, हम ईश्वर को एक सहारा, एक आसरा मानते हैं, और हम सो दैट दे गॉड्स में प्रोटेक्ट, और तरह तरह के प्रेयर करने लगते, परफॉर्म करने लगते हैं। बट क्या फैक्ट है, ये प्रोग्रेसिव मैन को सोचना चाहिए। 140 में क्लॉडियस टोलेपी ने कहा कि ये पूरा यूनिवर्स जो है ये जियोसेंट्रिक है, मतलब अर्थ जो है सबसे बड़ा प्लैनेट है और सारे ग्रह चक्कर लगाते हैं। ये हमारे सारे रामायण पुराण सारे जितनी ओल्ड कंसेप्ट है ये इसी पे बेस्ड है कि सबसे बड़ी दुनिया अर्थ है और सारे प्लैनेट चक्कर लगाते हैं। लेकिन मेजर शिफ्ट केम 1543 में, कोपरनिकस ही वॉज पोलिश एस्ट्रोनॉमर, ही सेड नो, ही सेड देयर इज ए सोलर सिस्टम, सन इज द बिगेस्ट, इज इट सन प्लैनेट, सन प्लैनेट है, सन इज ए मॉडर्न साइज स्टार, इट इज नॉट ए प्लैनेट, वी हैव गॉट ओनली 8 प्लैनेट्स, सन इज ए स्टार, बर्निंग स्टार ऑफ हाइड्रोजन एंड हीलियम, इट्स नॉट ए प्लैनेट।
तो ये मेजर चेंज यहाँ पे आया, ओल्ड टू न्यू कॉन्सेप्ट, हीलियोसेंट्रिक। हीलियोसेंट्रिक मतलब सन इज द बिगेस्ट सिस्टम, सोलर सिस्टम केम इनटू द एग्जिस्टेंस। देन 1805 में हर्सेल, ब्रिटिश एस्ट्रोनॉमर्स, कॉल द स्टार सिस्टम। उसने कहा नो, सोलर सिस्टम इज नॉट द बिगेस्ट सिस्टम, इट इज द गैलेक्सी। सोलर सिस्टम इज जस्ट ए पार्ट ऑफ इट। यूनिवर्स इज सच ए बिग दैट गैलेक्सी, योर मिलियन स्टार एंड सोलर सिस्टम इज जस्ट ए पार्ट ऑफ इट। देन ये सबसे जो करंट कंसेप्ट है, एडविन पी हबल, इन्होंने 100-inch टेलीस्कोप से पूरे उसको देखा और मिलियंस आज के, ये इज कॉल्ड फादर ऑफ मॉडर्न कॉस्मोलॉजी। आजकल जो भी दिखाई दे रहा है कॉस्मोस, यूनिवर्स जो है, ये सब हब्बल का दिया हुआ है और यूनिवर्स एक्सप्लेन कर रहा है। ये वही चीज़ है। तो जो वाइडली एक्सपेक्टेड थ्योरी जो है वो बिग बैंग थ्योरी है, जो मॉडर्न साइंटिस्ट एक्सेप्ट करती है। मैं आई एम नॉट टॉकिंग ऑफ रिलीजन, वट एवर यू थिंक, बट द बिग बैंग कहते हैं इसी से हुई थी, 13.5 years पहले हुई थी। यूनिवर्स स्टार्टेड 13.5 years एगो बाय द बिग बैंग फिनोमेना। ये जॉर्ज लाइमिटर ने कहा था, जॉर्ज लाइमिटर ने एक्सप्लेन किया था कि देर आर ए सिंगुलरिटी और इस सिंगुलरिटी से बस्ट हुआ और सारी चीज़ें काफ़ी कई करोड़ों साल तक इस तरह से थी। जैसे ये डस्ट है, देख रहे हैं आप, ये सब बाद में एक यूनाइटेड होते गए और यूनाइटेड होकर इन्होंने प्लैनेट्स और ये फॉर्म किया। ये देखिए, ये है बिग बैंग फिनोमेना। यहाँ पे अभी भी हमारा यूनिवर्स एक्सपेंड कर रहा है, अभी यूनिवर्स यंगर है। देखिए, ये अर्ली स्टेज में ये था, फिर ये आया, फिर ये आया, फिर बाद में ये ही डस्ट वगैरह जो थे ये एक से जुड़ते चले गए और ये प्लैनेट बनाया, इन्होंने एस्ट्रॉयड बनाया। और इट इज़ स्टिल एक्सपेंडिंग, इट विल एक्सपेंड अप टू 40 billion years। मतलब इट इज़ यंग, 13.5 billion years एगो हुआ था और इट इज़ एक्सपेंडिंग। विबग्योर से साइंटिस्ट पता लगा, और ये फैक्ट है, ये अभी भी साइंटिस्ट इसी पे हैं कि यूनिवर्स एक्सपेंड कर रहा है। ये देखिए, ये पहले थ्योरी थी टोलेमी की, जिसमें रामायण वगैरह हम सारे जितने धर्म हैं कि अर्थ इज सेंटर, मून, मरकरी, वीनस, सन, मार्स, ये सब इसके चक्कर लगा रहे हैं। ये सोलर सिस्टम जो है ये दिया गया था कोपरनिकस, जो मेजर चेंज था। यू सी, दिस इज ए सन, दिस इज नॉट ए, हमारे जो प्लैनेट्स हैं ये सबसे पहला मरकरी है, नियरेस्ट, उसके बाद वीनस है, उसके बाद अर्थ है, चौथा मार्स है। दे आर टू सर्किल, इनर एंड आउटर सर्किल। उसके बाद ये एस्ट्रॉयड सर्किल है, ये दिस इज वेरी क्रूशियल। यही मैं आपको समझा रहा था कि यहाँ पे बहुत सारे बोल्डर्स बड़े बड़े 400, 300, 5 किलोमीटर के घूम रहे हैं और ये जुपिटर है और ये मार्स है। ये इसके गुरुत्वाकर्षण बल से खींचे हुए हैं यहाँ। अगर ये नहीं होते तो शायद ये भी और प्लैनेट बना दिए होते हैं। तो ये अभी, लेकिन ये कब ये यहाँ से छटक के चले जाएंगे, अर्थ पे चले जाएंगे, यहाँ पे वीनस पे, मून पे अक्सर बम्बार्डिंग करते रहते हैं ये, तो मून पे क्रेटर बनाए नहीं इससे, लेकिन अर्थ पे भी गिरते रहते हैं छोटे मोटे। जो बड़े बड़ा एस्ट्रॉयड गिरा था जिससे पूरी दुनिया का नाश हो गया था, और अभी भी पॉसिबिलिटी है कि गिर सकता है। ये देखिए, ये मूविंग ऑब्जेक्ट्स हैं, जो ये एस्ट्रॉयड है, एस्ट्रॉयड ये मूव कर रहे हैं। सोलर सिस्टम जो है पार्ट ऑफ दिस, ये दिस इज गैलेक्सी एंड देयर आर मिलियंस ऑफ गैलेक्सी। कोपरनिकस तक तो ये थी कि देयर इज ए वन गैलेक्सी मिल्की वे जिसमें हम रहते हैं, बट हब्बल ने जो टेलीस्कोप ने जो ऑब्जर्व किया कि गैलेक्सी मिलियंस हैं। अब सोचिए ब्रह्मांड कितना बड़ा है, हम पार्ट ऑफ सोलर सिस्टम है, सोलर सिस्टम इज ए पार्ट ऑफ गैलेक्सी एंड देयर आर मिलियंस ऑफ गैलेक्सी। उसके बाद क्या, उसके बाद नॉन ऑब, देयर आर टू यूनिवर्स, साइंटिस्ट ने क्लासीफाई किया, देयर इज ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स और नॉन ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स। ये जेम्स टेलीस्कोप जो है बहुत बड़ा टेलीस्कोप है, स्पेस टेलीस्कोप है, इससे 100 गुना बड़ा है। ये अमेरिका 4 साल से लॉन्च करने की कोशिश कर रहा, मोस्ट सोफिस्टिकेटेड है। ये अब दिसंबर में लॉन्च होने वाला है। ये 150,000 किलोमीटर पे जाके पृथ्वी के बाहर रुकेगा, पूरे दुनिया जो नॉन ऑब्जर्वेबल, और ये भी साइंटिस्ट कहते हैं कि जो ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स है ये केवल 10% है। अभी हम 80-90% यूनिवर्स को जानते ही नहीं हैं, जितना इतना देखे यही यूनिवर्स इतना बड़ा है, और पूरा यूनिवर्स कितना है ये तो हम जानते ही नहीं हैं। ये देखिए आपकी ये पोजिशन है, ये अर्थ है। अब देखिए, ये आपका अर्थ जो है, एक जुपिटर में 1300 अर्थ समा जाएंगे, और एक जुपिटर जो है वो 100 जुपिटर मिलके एक सन का आकार लेगा। मतलब 1.3 लाख अर्थ जब आएंगे तब ये सन का साइज है। तो आपकी साइज क्या है, ये आप पिद्दी से हो, इतने बड़े यूनिवर्स में सोचा हो कि अब क्या चीज़ है। ये जो है हब्बल टेलीस्कोप और ये लेटेस्ट जेम्स वेब टेलीस्कोप जो है, हब्बल अभी तक जितनी जानकारी हमको हब्बल से मिली है, अब जो जेम्स वेब टेलीस्कोप जो दिसंबर में लॉन्च होगा, ये जो है ये हब्बल पर, ये जो है ये 1.5 करोड़ 1.5 लाख
किलोमीटर पे जाके अर्थ के होगा, और ये जो नॉन ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स है उसके बारे में देगा। ये जो है दिस इज दी हबल टेलीस्कोप एंड दिस इज द जेम्स टेलीस्कोप। ये मिल्की वे गैलेक्सी है, ये हमारा सोलर सिस्टम है इस गैलेक्सी में। ये देखिए, ये बता रहा था एस्ट्रॉयड बेल्ट, ये है, ये जुपिटर और मार्स के बीच में जो है ये इस तरह से टुकड़े घूम रहे हैं, अभी भी घूम रहे हैं, यही ये इसके गुरुत्वाकर्षण से जरा सा भी डिसबैलेंस हुआ कि ये बड़ा सा टुकड़ा जो है आपके पृथ्वी के क्षेत्र में आ जाएगा, और पृथ्वी के क्षेत्र में जब आता है तो ये बिल्कुल आग का गोला बन जाता है, हाइड्रोजन बम बन जाता है। तो यही साइंटिस्ट ये जो कर रहे हैं नासा के, हम लोग वो वरीड रहते हैं कि कब कौन सा आ जाए, हम लोग बैठे हैं निश्चिंत बैठे हुए हैं, बट साइंटिस्ट नासा और इसरो के ये वरीड हैं, और उन्होंने बनाया भी हुआ है, अपने मिसाइल्स वह बनाए हुए हैं कि उनको पहले ही से रोक दिया जाए, क्योंकि अगर वो आ गए तो कई हाइड्रोजन बम कई देश खत्म हो जाएंगे। वो तो ये जानना आपको जरूरी था कि यूनिवर्स के बारे में। ये देखिए, ये वर्ल्ड का सबसे ग्रेटेस्ट एक्सपेरिमेंट दुनिया का हुआ था, अगर आपको याद हो, सर्न स्विट्जरलैंड में लार्ज हेड्रॉन कोलाइडर में। इसमें ये जानने की कोशिश की गई थी कि जब बिग बैंग हुआ था तो कौन से पार्टिकल निकले थे, वही सिचुएशन क्रिएट की गई थी। और इसमें 10,000 साइंटिस्ट, पूरे वर्ल्ड के बेस्ट साइंटिस्ट ब्रेन, वो गए थे। मतलब वो ये मानते हैं कि बिग बैंग सही है, और है भी, आप देख रहे हैं एस्ट्रॉयड बेल्ट, ये है, ये सारे टेलीस्कोप देख के बता रहे हैं, आप हबल से देखिएगा दिखाई पड़ेगा आपको सब कुछ। ये छोड़िए, ये देखिए यहाँ से, ये लूका में बता रहा था, ये पहला सेल जो है जब बना अर्थ पे जब, और भी हिस्ट्री है कि हम बनाएंगे काफ़ी बड़ा हो जाएगा, विल टेक अनदर, वो नहीं बताएंगे क्योंकि कैसे बना ये सेल, बट ये जाने जब सेल पहली लाइफ ये थी, इसको लूका कहते हैं, लास्ट यूनिवर्सल कॉमन एंसेस्टर, इसी से हम सारे लोग डेवलप हुए हैं। फिर ये बिग बैंग हुआ, सिंगल सेल, इसके बाद ये वर्टिब्रेट और ये सारे मंकी जो है सब डेवलप हुए हैं। ये देखिए, ये यहाँ से ग्रेट एप, यहाँ पे पहला ये एप हुआ, इससे ये औरंग उटान हुआ, गोरिल्ला हुआ, फिर ह्यूमन एक ब्रांच यहाँ से आई, जिससे उसके बाद ये बोबोनो, ये हम जो है 97% गोरिल्ला, हमारे जीनोम अभी भी 97% गोरिल्ला के हैं, और जो है 98.5% इसके हैं, तो वी आर वेरी अकिन टू चिंपांजी एनिमल। ये ह्यूमन जब बना तो ये एप था, ये पहला एप था, इससे होमो हैबिलिस, होमो इरेक्टस, ये आपकी सिंधु घाटी सभ्यता, इंडस वैली सिविलाइजेशन कभी डेवलप थी मोहनजोदड़ो हड़प्पा में, जिसके हम पार्ट हैं, ये आपके पूर्वज हैं। इसके बाद से जो है ये कॉमन ह्यूमन एंसेस्टर हैं, इसके बाद से जो ब्रांचिंग हुई उससे फिर हम ह्यूमन बने। तो ऋग्वेद, हमारे ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, चार वेद हैं, जिसका सबसे पुराना वेद जो है ये ऋग्वेद है। 18 पुराण और 109 उपनिषद हैं मेन हमारे जो हैं, ये उपनिषद हैं सब, ब्रह्म पुराण ये पुराण हैं, भागवत पुराण, नारद पुराण, अग्नि पुराण, ये सब हमारे पुराण हैं। अब आत्मा क्या है? आत्मा नैनम छिंदंति षष्ठाणि, सब जगह आप देखते हैं कोई मर जाता है ना कि शरीर कटता नहीं, सूखता नहीं, ये नहीं क्या, ये गीता का है। आत्मा का स्वरूप गीता के अनुसार क्या है? आत्मा जीवित सबके अंदर मौजूद रहती है, गीता ये कहती है, इसका प्राकृतिक स्वभाव है कि ये आत्मा परमात्मा में मिलती है, मुख्य बिंदु जो है परमात्मा है, वहीं पर ये विलीन होती है। गरुड़ पुराण के अनुसार जो है मृत्यु कब आती है? मृत्यु जब आती है, हिंदुज में है, तो क्या होता है, हम लोग आते हैं और आत्मा को ले जाते हैं और यमराज के पास ले जाते हैं, वहाँ पूछते हैं क्या करें, वो कहते हैं 13 दिन छोड़ दीजिए, 13 दिन बाद फिर उसको लौटे, 13 दिन बाद कहा जाता है हिंदू में, जो माइथोलॉजी है हमारी, कि 13 दिन तक उसी परिवार के आसपास मंडराती है आत्मा और सारे क्रियाकर्म करते हैं पंडित लोग, उसके बाद फिर आत्मा ले जाते हैं यम लोग वहाँ पर, फिर यमराज से पूछते हैं क्या करें, तो उनके कर्मों के अनुसार उनको स्वर्ग लोग, नर्क लोग या मोक्ष जो भी मिलता है, हालांकि हम लोग सबको कहते हैं गोलों को, ऐसा नहीं होता है, उनके कर्मों के अनुसार जो है यमराज जी जो है वो करते हैं। यमराज का साम्राज्य है, ये यमराज बैठे हैं, ये चित्रगुप्त बैठे हैं, यहीं आत्मा आती है और यहीं पर ये पढ़ के बताते हैं कि भैया ये क्या करना है आपका, तो बताते हैं भैया इनको नर्क लोग ले जाओ, इनको यहाँ ले जाओ, इनको स्वर्ग लोग भेज दो, ये सारे पोथी में लिखे हुए हैं। ये देखिए, ये इस्लाम धर्म में जो है मौलवी लोग बताते हैं कि आप जिहाद करोगे धर्म के लिए, मरोगे तो आपको ये 72 हूरें मिलेंगी, ये इस्लाम का जो है वो है। अब आते हैं जीनोम पे, जीनोम जो एक्चुअली आत्मा जो है, मॉडर्न साइंटिफिक बेस ये कि आपकी जीनोम सारे सेल्स में है, सारे सेल्स में जो क्रोमोसोम है इसको जीनोम कहते हैं, डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड, आपके सारे गुण, आपके क्या बीमारी है, आप कैसे होंगे, बड़े होंगे, मतलब
जो भी क्या बीमारी होगी सब कुछ इसी में है। और जीन्स जब ट्रिगर होते हैं तो ये चार न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं, एडनीसिन, साइटोसिन, गुआनिन, थायमिन, ये लेटर्स की तरह हैं। ये आपके जीन्स में जिस पोजिशन में होंगे आपको वो बीमारी होगी, आपको इतने साल बाद बीमारी होगी, आपको ये बीमारी होगी। इसको कहते हैं न्यूक्लियोमॉर्फिज्म। इसकी इसी के चेंज की वजह से आपके आप प्रोन हो डायबिटीज़ के, आप सारी बीमारियों के। और जीनोम इज एक्यून टू आवर सोल, ये अब थ्योरी आ रही है, साइंटिफिक थ्योरी यही आ रही है कि हमारे जीनोम जो है, जैसे जीन फाइव हमारे जीन्स पे 5HPP 17 क्रोमोसोम पे, ये रिस्पॉन्सिबल फॉर हैप्पीनेस है। और ये वार्विक यूनिवर्सिटी का ये जीन्स स्टडी है कि डांस जो है पूरे दुनिया में सबसे हैप्पीएस्ट, आप देखते होंगे पेपर में आता होगा कौन हैप्पीएस्ट है, तो ये डांस हैं। फ्रेंच, ब्रिटिश, अमेरिकन, इनमें ये क्रोमोसोम, ये जीन छोटी होती है, तो ये सीरोटोनिन रिस्पॉन्सिव जीन्स होती है। तो ये लोग डांस ज़्यादा हैप्पियर होते हैं, जिसके अंदर ये बड़ी होती है ये जीन्स की लेंथ, वो बेसिकली पैदा होते जिसको गॉड गिफ्टेड हैप्पी रहते हैं। और जिनके अंदर कम होती है, फ्रेंच, ब्रिटिश, अमेरिकन, दे आर मोस्ट मिजरेबल। तो इसका मतलब जीन्स हमारे अंदर है वही हमको इम्पेल करती है। अगर ये छोटी होगी आप कितना खुश होना चाहिए नहीं होंगे, तो ये आपके बॉडी में है। और दूसरा, ये आपकी जो लाइफ है ये टीलोमियर के ऊपर डिपेंडेंट है, यही आपकी लाइफ है, यही आपका अंत है। जब आप पैदा होते हैं तो टीलोमियर जो है टूटने लगता है, आपका घड़ी टिक टिक करने लगती है, अंत की तरफ जाने लगती है। और जैसे जैसे एज होते जाती है, ये 20 साल पे ये हो गई, ये शॉर्टनिंग ये होती है, ये लास्ट ईयर पे ये हो जाती है, तो आप जो है ख़त्म हो जाएगी, फिर आपकी डेथ इमिनेंट है। और इस लिमिट को कहते हैं हैप्लिक लिमिट, यही देखिए हैप्लिक लिमिट। हैप्लिक ने ये बताया कि 50 से 70 साल डिवाइड होता है सेल, 70 हर आदमी की हैप्लिक लिमिट अलग होती है। हैप्लिक लिमिट मतलब उसके बाद आपकी डेथ इमिनेंट हो जाएगी हर आदमी की। आपके जीन्स में लिखा हुआ है ये कि आपकी हैप्लिक लिमिट ये है, आप इतने साल मरोगे, इतने साल बाद जो है आपके क्रोमोसोम ये टीलोमियर खत्म हो जाएगा। तो दिस इज कॉल्ड हैप्पी, आपकी डेथ इसी से होती है कि जब 80 से जब आपकी ये ख़त्म हो जाएगी, तो कोई भी कैंसर होगा बहुत तेज़ी से होगा, कोई बीमारी होगी, निमोनिया जो आपको यंग एज होता था, आपके अंदर बॉडी डिफेंस सिस्टम था तो आप बच जाते थे, आप नहीं बचोगे आप। तो दैट सोच की दैट इज़ एंड ऑफ लाइफ, साइंटिस्ट ये हैफ्लिक, मिस्टर हैफ्लिक ने ये निकाला था। देखिए रिलीजन और स्पिरिचुअलिटी दोनों अलग अलग एंड पे हैं। यू मे बी रिलीजियस विदाउट स्पिरिचुअलिटी, यू मे बी स्पिरिचुअल विदाउट रिजल्सी, और यू मे बी रिलीजियस विथ स्पिरिचुअलिटी, ये दोनों अलग हैं। दे आर पीपल हु आर रिली स्पिरिचुअल, नाउ आई विल टेल यू वॉट इज स्पिरिचुअलिटी बट नॉट रिलीजियस। बींग स्पिरिचुअल इज नॉट सेम, स्पिरिचुअल का मतलब नहीं कि आप रिलीजियस है, आप धर्म काम करते हो तो आप स्पिरिचुअल हो, ये नहीं है। स्पिरिचुअल मानवता है, ये मानव की उदात्त भावना है, अगर आपके अंदर नहीं है। तालिबान है बहुत तगड़े रिलीजियस हैं, पक्के वो हैं, बट दे आर नॉट रिलीजियस। अगर आपके अंदर आप मानव को मानव नहीं समझते हो तो आप रिलीजियस ये है स्पिरिचुअल नहीं हो। मानव की उदात्त भावना जो है इसी को स्पिरिचुअलिटी कहा जाता है। रिलीजन इज बिलीविंग इन समवन एल्स एक्सपीरियंस, किसी ने बताया, सनातन धर्म ने कहा, सब धर्म है, लेकिन स्पिरिचुअलिटी आपका एक्सपीरियंस है, आप खुद सोचते हो बैठते हो, जैसे बुद्ध ने किया था, क्या होता है तो आत्मा, दया, अहिंसा, पूरी मानवता, जिसमें पूरा विश्व समाता है। देखिए दो चीज़ है, मानव और व्यक्ति। मानव जो है वो संसार में है, व्यक्ति आप हो। व्यक्ति में पर्टिकुलर जो आ रहे में रहा आपकी, आप हिंदू हो, मुस्लिम, मुसलमान, मानव कुछ नहीं होता, मानव पूरे विश्व में होता है। और स्पिरिचुअलिटी यही है, जब पूरे अगला आपको दिखाई पड़े कि हिंदू नहीं है, मुसलमान नहीं है, मानव नहीं है। अगर मुस्लिम सोचेगा कि भाई ये काफिर है, जो हिंदू सोचेगा ये मलक्ष हैं, क्रिश्चियन कहेंगे ये पागन हैं, तो ये अपनी फीलिंग है, दे आर नॉट स्पिरिचुअल, दे आर हाईली रिलीजियस रिलीजियस बट दे आर नॉट स्पिरिचुअल। जब तक आप अगला सोचो कि ये ह्यूमन है आप ह्यूमन, तब तक आप स्पिरिचुअल नहीं हो सकते हो, यू कैन नॉट बी स्पिरिचुअल। ह्यूमनिटी इज ए वाइड टर्म, इट इज़ नॉट ए लोकलाइज टर्म। मानव तो व्यक्ति है जो टंगा हुआ है बीच में, नीचे दानवत्व है, ऊपर जो है देवत्व, इसके बीच में टंगा हुआ व्यक्ति जो है वही हम हैं। देखिए सम फॉर सम स्पिरिचुअलिटी इज ए प्रेयर फॉर, अब बस खत्म होने वाला है भाई। फॉर सम स्पिरिचुअलिटी कुछ लोग मेडिटेशन करते हैं। ओशो ने कहा कि संबोध समाज तक क्या हो सकता है, कभी नहीं हो सकता है। मैंने पूरी पढ़ी है, मैंने ओशो का सब कुछ एनालाइज किया, पूरी अच्छी तरह से एनालाइज किया, मैंने सारे महात्माओं को एनालाइज किया है, वो कैसे किसको चमत्कृत करते हैं, और वो भी मैंने एनालाइज किया है। रिलीजन डिवाइड्स, स्पिरिचुअलिटी यूनाइट्स। ये देखिए अल्टीमेट एसेंस ऑफ द ह्यूमनिटी, एसेंस ऑफ द ह्यूमनिटी इज स्पिरिचुअलिटी। ह्यूमनिटी का जो एसेंस है वही स्पिरिचुअलिटी है।
गूगल मैप पे मैं लिखता हूँ और मेरे इस समय ये है 7-star इंटरनेशनल गाइड हूँ और हमारे 1,27,00,000 व्यूअर्स हैं इसमें गूगल मैप पे। गूगल मैप से मैं कई बार अप्रिसिएशन लेटर आ चुका है। वहाँ का मैं मास्टर फोटोग्राफर हूँ, मास्टर रिव्यूअर हूँ, गोल्डन फोटोग्राफर गोल्डन हूँ। और ट्रिप एडवाइजर काम जो वर्ल्ड की सबसे बड़ी ट्रैवल साइट है, ट्रैवलिंग मेरा इंटरेस्ट हॉबी है, उस पर भी मैं लिखता हूँ। उसका भी मैं हाईएस्ट लेवल 6 जो है राइटर और गिफ्टेड फोटोग्राफर कहा जाता हूँ। और उसमें भी जो है टॉप मोस्ट जो है हमें कई बहुत सारे अप्रिसिएशन मिले हैं ट्रिप एडवाइजर पे। हमने कई फॉरेनर्स जो हमारे कई कंट्री में जो है, कम से कम 8-10 कंट्री में जो है और 8-10 कंट्री के लैंग्वेजेज में ये ट्रांसलेटेड भी है मेरे आर्टिकल्स जो है। अमेरिका वैसे लेटर्स वो भी आते रहते हैं कभी कभी मेरे पास जो है ट्रिप एडवाइजर के बारे में। मेरी साइट अपनी है travelprolife.com। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग।